Bismillahirrahmanirrahim. Class 3rd. It is your book, Primary School Science, Grade 3. Grow with me. Today we are doing its unit number 4. The name of unit 4 is Birds, yani ke parinde. It is on page number 22 of your textbook. Now we are doing its fill in the blanks activities. It is on page number 28 of your book. Now the first question is fill in the blanks. खाली जगह पुर करें. Unit 4. Number 1. Birds use their dash to eat. परिंदे खाने के लिए अपनी क्या चीज़ इस्तेमाल करते हैं. तो आपने fill in the blanks में beak लिखना है. BEAK beak. Second, fill in the blanks. Parrots have curved, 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 मुड़ी हुई, खमदार चोंच. Curved beak to dash nuts and hard fruits. तोते जो हैं वो बीज और फल खाने के लिए खमदार चोंच क्यों इस्तेमाल करते हैं. क्लास उन नट्स को ब्रेक करने के लिए, उन नट्स को ओपन करने के लिए. ठीक है, तो आप इस फिल इन द ब्लैंक्स में लिखेंगे ओपन, OPEN, ओपन. थर्ड फिल इन द ब्लैंक्स है डक्स एंड स्वैन्स हैव डैश फीट. डक्स बतखों के, स्वैन बगले बतखों की तरह के ही होते हैं उनकी, लेकिन गर्दन उनकी काफ़ी बड़ी होती है, पानी में तैरते हैं. Ducks and swans have dash feet. Webbed, WEBBED. फिर चेक करें स्पेलिंग, WEBBED, webbed. क्लास जैसे आपने बतख के पाँव देखे हुए हैं, जैसे कोई चप्पू होता है, क्योंकि ये पानी में तैरते हैं बर्ड्स, डक भी और स्वैन भी, इसलिए इनके वेब्ड फीट्स होते हैं ताकि ये पानी में तैर सकें. इनकी फिंगर्स के बीच में अल्लाह ताला ने एक झिल्ली लगाई होती है जिससे वो उनका पाँव जो है वो फीट जो है वो चप्पू बन जाता है. ठीक है, ताकि वो पानी में तैर सकें. आपने थर्ड फिल इन द ब्लैंक्स में वेब्ड लिखना है. आपकी फोर्थ फिल इन द ब्लैंक्स ऑल द बर्ड्स कैन डैश फ्लाई. तमाम परिंदे आपने लिखना है NOT नॉट. ऑल द बर्ड्स कैन नॉट फ्लाई. अभी आप हैरान होंगे मैडम कैसी बात कर रही हैं, सारे परिंदे उड़ सकते हैं. आप तो बच्चों, लेकिन क्लास हर परिंदा नहीं उड़ सकता. आप देखें हैन सिर्फ छत से 10-12 फीट से ग्राउंड तक उड़ सकती है, जबकि इसके कंपैरिजन में आपने देखा होगा कि ईगल है बहुत ऊंचा उड़ता है. क्रो और स्पैरोज आपने देखे होंगे आपके घर की छत से ऊपर 10-12 फीट तक और ऊपर उड़ते हैं ना, मतलब बहुत ज़्यादा हाई नहीं उड़ सकते. लेकिन कुछ ऐसे बर्ड्स भी होते हैं जो नहीं उड़ सकते, उनके इतने बड़े बड़े पर होते हैं फिर भी नहीं उड़ सकते. मसलन ऑस्ट्रिच है ना, ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग, तो वो ज़मीन पे तेज़ तेज़ भाग सकता है, बहुत बड़ा परिंदा होता है ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग, तो वो नहीं उड़ सकता ना. इसलिए आपको क्लियर कर दूं कि हर तरह के बर्ड्स जो हैं वो नहीं उड़ सकते और उनका फ्लाइट लेवल भी डिफरेंट होता है. तो फोर्थ फिल इन द ब्लैंक्स में ऑल द बर्ड्स कैन नॉट फ्लाई, तमाम परिंदे नहीं उड़ सकते. उससे नेक्स्ट है फिफ्थ, डक्स एंड स्वैन्स आर डैश बर्ड्स. किस तरह के बर्ड्स हैं डक और स्वैन. थोड़ी देर पहले भी मैं आपको बता रही थी ये पानी में तैरते हैं. आपको मैं जो ऊपर हमने अभी की है थर्ड फिल इन द ब्लैंक्स, उसमें भी डक्स एंड स्वैन्स का जिक्र है, फिफ्थ में भी डक्स एंड स्वैन्स का जिक्र है. तो मैं आपको उनके चप्पू का, उनके पाँव का बता रही थी ना, तो पानी में तैरते हैं. अब वो पूछ रहे हैं बर्ड्स कैसे हैं. एक्वेटिक, पानी में जो चीज़ें रहती हैं या तैरती हैं या पानी से रिलेटेड थिंग्स होती हैं. एक्वा का वर्ड यूज़ होता है, AQUA, एक्वा. और जब हम AQUATIC एक्वेटिक लिखते हैं उसका मतलब है पानी वाले यानी बहरी. तो डक्स और स्वैन जो हैं वो पानी वाले परिंदे हैं. क्लास नाउ वी आर डूइंग क्वेश्चन नंबर B ऑफ यूनिट नंबर 4. उस पर आपका ये है अब MCQs, सॉरी क्वेश्चन नंबर C. क्वेश्चन नंबर C, सिलेक्ट द प्रॉपर ऑप्शन. आपको उसने MCQs दिए, अपने 4 ब्लॉक्स में से एक ब्लॉक को टिक लगाना है. तो फर्स्ट MCQ, बर्ड्स हैव विंग्स, परिंदों
परिंदों के पर होते हैं, कितने होते हैं? तो 2 लिखा हुआ है ए ऑप्शन में, आपने इसको टिक लगाना। परिंदों के 2 पर होते हैं। नेक्स्ट आपका एमसीक्यू है द बोन्स ऑफ फ्लाइंग बर्ड्स आर, द बोन्स ऑफ फ्लाइंग बर्ड्स आर, उड़ने वाले परिंदों की बोन्स होती हैं, कैसी होती हैं? HOLLOW, हॉलो, हॉलो होती हैं, ठीक है, खाली होती हैं, खोखली होती हैं, तभी तो वो उनकी हड्डियां हल्की होती हैं तो उड़ सकता है। इसके कंपैरिजन में परिंदों की बोन्स हॉलो होती हैं, गाय भैंसों जानवरों की बोन्स बहुत हैवी होती हैं तो वो फिर नहीं उड़ सकते, लिहाजा बर्ड्स की, फ्लाइंग बर्ड्स की जो बोन्स होती हैं वो हॉलो होती हैं। आपका थर्ड एमसीक्यू, बर्ड्स हैव विंग्स, कितने विंग्स हैं जी? 2 विंग्स, आपने 2 पे लगाना है, ठीक है। आपका फोर्थ है बर्ड विच है वेरी लॉन्ग बीक, कैसा परिंदा जिसकी बहुत लंबी चोंच होती है, तो आपने किसको टिक लगाना है? क्रेन को, डी ऑप्शन, क्रेन को, CRANE। दोबारा क्लास एमसीक्यूज को एक दफ़ा देखें। हाउ मेनी टाइप्स ऑफ फेदर बर्ड्स है, परिंदों के कितने तरह के किस्म के पर होते हैं, तो आपने इसमें बी ऑप्शन जिसमें 3 लिखा हुआ है उसको टिक लगाना है। सेकंड एमसीक्यू द बोन्स ऑफ फ्लाइंग बर्ड्स आर हॉलो, सी ऑप्शन पे टिक लगाना है। थर्ड है आपका एमसीक्यू बर्ड्स हैव विंग्स, परिंदों के पर होते हैं, तो आपने ए ऑप्शन 2 पे टिक लगाना है। और आपका फोर्थ एमसीक्यू बर्ड विच हैज़ वेरी लॉन्ग बीक, कैसा परिंदा जिसकी बड़ी लंबी चोंच होती है, तो आपने डी ऑप्शन, क्रेन, CRANE, क्रेन जो है बगला, उसकी लंबी सारी चोंच होती है, मछलियाँ पकड़ के खाता है पानी में से, तो आपने इसको टिक लगाना है। उसके बाद क्लास आपका ई क्वेश्चन है मैच दी बर्ड्स विद देयर क्लास, बर्ड्स बनने में सामने उनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ लिखी हुई हैं, तो पहला ग्रीन कलर का जो है आपका पेज नंबर 29 पे आपका बहुत प्यारा कलरफुल जो है पीकॉक बना हुआ है, उसको आपने लो फ्लाइट बर्ड्स में लिखा। क्लास मोर अगरचे बहुत बड़ा होता है, उसके पर भी बहुत बड़े होते हैं, लेकिन वो ज़्यादा से ज़्यादा ट्री पे बैठ सकता है, उससे ज़्यादा वो नहीं फ्लाइट करता। तो पीकॉक को, मोर को आपने लो फ्लाइट बर्ड, सबसे नीचे जो है LOW लो, FLIGHT फ्लाइट, BIRDS बर्ड्स के साथ आपने रूलर रख के, फुट रख के या स्केल रख के आपने लाइन लगानी है। उसके बाद आपकी सेकंड नंबर पे डक बनी हुई है पेज 29 पे, बतख, बर्ड्स विद ब्रॉड एंड फ्लैट बीक, स्पेलिंग चेक करें, BIRDS बर्ड्स, WITH विद, BROAD ब्रॉड चौड़ी, एंड फ्लैट, FLAT फ्लैट चपटी, बीक चोंच। तो बतख ऐसे परिंदे हैं जिनकी चौड़ी और चपटी जो है वो चोंच होती है क्लास, क्योंकि उन्होंने पानी में से चीज़ें ढूंढ के खानी होती हैं, मछलियाँ पकड़नी होती हैं, कीड़े पकड़ के खाने होते हैं, उनकी चोंच चौड़ी होती है। लास्ट में आपका ऑस्ट्रिच बना हुआ है तीसरे नंबर पे, वाइट वाइट पर हैं और इसके देखें गर्दन थोड़ी गंजी टाइप है, ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग की। इसको आपने सेंटर वाले ऑप्शन है फ्लाइट लेस बर्ड्स, FLIGHT फ्लाइट लेस, LESS लेस बर्ड्स, ना उड़ने वाला परिंदा। तो वो मैं आपको बता रही थी ना, ऑस्ट्रिच नहीं उड़ सकता। तो अब आपके ये क्लास थे 3 क्वेश्चंस जो हमने फर्स्ट वीडियो में कवर किए हैं, यूनिट नंबर 4 बर्ड्स। उसमें हमने क्वेश्चन ए फिल इन द ब्लैंक्स किया है, उसमें हमने क्वेश्चन सी सिलेक्ट द प्रॉपर ऑप्शन किया है, और हमने उसमें क्वेश्चन ई जो है वो मैच दी कॉलम किया है। क्लास आपका एक और है क्वेश्चन नंबर डी जी, एक बर्ड बना हुआ है, उसके हमने पार्ट्स ऑफ बॉडी को लेबल करना है परिंदे को। क्लास ये बर्ड जो है आपके यूनिट नंबर 4 के पेज 22, यूनिट नंबर 4 के पेज 22 पर भी लेबल हुआ है बुक के चैप्टर में। तो अब पेज 29 में एक्सरसाइज में उसने वही वर्ड दे दिया है और उसने चंद लाइंस लगा दी हैं, तो आपने मेंशन करना है। हम राइट साइड से बर्ड को कर रहे हैं, हमने नंबरिंग दे ली है। सबसे पहले हमने नंबर 1 उसके हेड को, जो उसके सर के ऊपर से एक तिरछी लाइन जा रही है, हेड, उसको लेबल क्या किया, HEAD हेड नंबर 1 पे। नंबर 2 पे जो उसने लाइन लगाई है आँख के अंदर से, तो EYEI लिखा। नंबर 3 पे आँख के नीचे चोंच है, BEAK बीक। उसके नीचे नंबर 4 है गर्दन, NECK नेक। उसके बाद उसके 2 पंजे, 2 पाँव नज़र आ रहे हैं बर्ड के। नंबर 5 CLAWS क्लॉज, पंजे। अब आप लेफ्ट साइड पे आ जाएं,
नीचे दुम बनी हुई है, नीचे की तरफ से लेबलिंग कर रहे हैं। 6 नंबर पे TAIL टेल, दुम, थोड़ा ऊपर आए, उसके उड़ने वाले पर हैं वो ब्राउन कलर के, उसको नंबर 7 दें। FLIGHT फ्लाइट, उड़ने वाले FEATHER फेदर, फ्लाइट फेदर, उड़ने वाले पर। फिर आप क्लास वो परों के ऊपर जाएं, वो परों की चोंच में छोटे छोटे वो हैं विंग्स, ठीक है। तो क्लास होते तो पर ही हैं, लेकिन दो तरह के पर परिंदों के होते हैं, ठीक है। आपने कभी देखा होगा अगर किसी ने घर में तोता रखा है उसके पर काट देते हैं, जिसकी वजह से वो तोता चलता तो रहता है लेकिन उड़ नहीं सकता, पर तो उसके फिर भी होते हैं। तो अब आपको समझ लेना चाहिए कि परिंदों के परों के अंदर दो तरह के पर होते हैं, एक विंग्स होते हैं और एक फ्लाइट फैदर होते हैं। अगर उसके उड़ने वाले जो मजबूत पर होते हैं उनको कैंची से थोड़ा सा काट दिया जाए तो उड़ नहीं सकते, तो बाकी जो होते हैं वो विंग्स होते हैं, जो उड़ने वाले होते हैं वो फ्लाइट फैदर होते हैं, ठीक है क्लास। उसके बाद बर्ड की जो एक बैक होती है नंबर 9 पे, बैक, कमर, ठीक है, BACK बैक। नाउ क्लास ये आपके तकरीबन 9 ऑप्शन जो हैं वो हमने जैसे बुक में पेज 22 पे थे उनको लिख लेना है और बार बार बर्ड की फिगर बनानी है, उसको याद करना है। सो क्लास 3rd इट इज़ योर यूनिट नंबर 4 एंड एक्टिविटीज़। थैंक यू।